हाँ, बहुत प्रॉब्लम इंटरेस्टिंग। सॉल्व हो गया। जस्ट बता रहा हूँ। और ये जो जस्ट बता रहे हो ये किस बारे में है? टाइम मशीन। क्या? अगर मैं चाहूं तो खुद को यहीं पर रोक सकता हूं। टोनी, तुम्हें रोकने की कोशिश मैं कई बार कर चुकी हूँ, लेकिन हर बार नाकाम रही। मेरा दिल कहता है कि ये बात किसी तिजोरी में बंद कर दूं, चाबी दरिया में फेंक दूं और चैन की नींद सो जाऊं। सो तो जाओगे, पर क्या तुम्हें चैन मिलेगा?